अरे चाचा अपनी कम से कम एज की तो ढूंढ लेते, मतलब समझ रहे हो ना, कुछ भी चल रहा है चाचा के ऊपर, जवानी के फुल ही भूत सवार है चाचा के अंदर। तो गाइस बिना बकचोदी के दूसरी वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। मिलन ई जहान में होई। ये वही लोग हैं जिनको लगता है कि लौंडे नहीं हैं, मतलब लौंडे खत्म ही हो गए हैं जैसे लगता है। जब चाचा ही बचे, चाचा के ऊपर ही जवानी अपनी फिदा करना है, समझ रहे हो ना।